इसके आगे जाना चाहिए या नहीं दोस्तों, कमेंट कीजिए। देखिए ऐसा जंगल है, कोई भी नहीं है दोस्तों, पूरा सुनसान। और यहाँ पे हाथी भी आते हैं। हाथी आएंगे तो, हाथी अगर आते हैं तो और भी जानवर आते होंगे। बंदरों का इलाका हमने पार कर लिया है। उनका पहाड़ी ऊपर का इलाका है, ये नीचे वाला इलाका है। मतलब नीचे वाला मतलब पहाड़ के नीचे वाला इलाका।